ତେବେ ଆମେ ଗତ କ୍ଲାସରେ ଦେଖିଥିଲେ ଆମର ପୂର୍ବ ଉଦାହରଣ ଗୁଡ଼ିକ 11, 12, 13 ଉଦାହରଣ ଦେଖିଥିଲେ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ଉଦାହରଣ 14। ଉଦାହରଣ 14ରେ ସେ କ'ଣ କହିଛି ନା, 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ଆଉ 12 ଜଣ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଗୋଟିଏ କାର୍ଯ୍ୟକୁ 10 ଦିନରେ ଶେଷ କରିପାରୁଛନ୍ତି। ତ ଦେଖିବା ମନେକର 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ସେ କ'ଣ କହିଲେ ନା, ଗୋଟିଏ କାର୍ଯ୍ୟକୁ 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ଆଉ 12 ଜଣ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଗୋଟିଏ କାର୍ଯ୍ୟକୁ 10 ଦିନରେ ଶେଷ କରୁଛନ୍ତି। ତ ସେହିପରି ତ ଦେଖିବା ମନେକର ଜଣେ ପୁରୁଷ ଯଦି ଜଣେ ପୁରୁଷ ହେଲା ଗୋଟେ କାମକୁ କେତେ ଦିନରେ ଶେଷ କରିପାରିବ, ମନେକର 1 ଦିନରେ ହେଲା। ତ ଜଣେ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ କାମକୁ ମନେକର କେତେ ଦିନରେ ଶେଷ କଲା ନା, 1 ଦିନରେ ଶେଷ କଲା ହେଲା। ଆଉ ଜଣେ ମହିଳା ଗୋଟେ କାମକୁ ଜଣେ ମହିଳା ବା ଜଣେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ବା ଜଣେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଗୋଟେ କାମକୁ କେତେ ଦିନରେ ଶେଷ କରୁଛି ନା, ମନେକର 1 ଦିନରେ। ତ ଗୋଟେ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ କାମକୁ 1 ଦିନରେ ଶେଷ କଲା ଆଉ ଗୋଟେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଗୋଟେ କାମକୁ ମନେକର 1 ଦିନରେ ଶେଷ କଲା ହେଲା। ତ ଯଦି ଗୋଟେ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ କାମକୁ 1 ଦିନରେ ଶେଷ କରୁଛି, ତ ଗୋଟେ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ ଦିନରେ ତେବେ କେତେ କାମ କରିବ ନା, 1/x କାମ କରିବ ହେଲା। ଗୋଟେ ପୁରୁଷ ତେବେ ଗୋଟେ କାମରେ କେତେ କାମ କରିବ ନା, 1/x କାମ ସେ କଲା ହେଲା। ସେମିତି ଗୋଟେ ତ ସେହିପରି ଗୋଟେ ଦିନରେ ଗୋଟେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ କେତେ କାମ କରିବ ନା, 1/y କାମ କରିବ। ଯଦି ଗୋଟେ ପୁରୁଷ ଟୋଟାଲ କାମକୁ 1 ଦିନରେ କରିପାରୁଛି, ତେବେ ଗୋଟେ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ ଦିନରେ 1/x ଅଂଶ କାମ ସେ କରିପାରିବ। ସେହିଭଳି ଗୋଟେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ 1/y ଦିନରେ ଯଦି କାମ ଟୋଟାଲକୁ ସାରିପାରୁଛି, ତ ସେ ଗୋଟେ ଦିନରେ କେତେ କାମ କରିପାରିବ ନା, 1/y ଅଂଶ କାମ କରିପାରିବ ହେଲା। ତେବେ ଦେଖିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ କ'ଣ କହି, 8 ଜଣ ପୁରୁଷ 12 ଜଣ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଗୋଟେ କାମକୁ 10 ଦିନରେ ସାରନ୍ତି। ତେବେ 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ତେବେ ଦେଖିବା, ତେବେ ଗୋଟେ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ ଦିନରେ 1/x କାମ କରୁଛି, ତେବେ 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ତେବେ ଗୋଟେ ଦିନରେ କେତେ କାମ କରିବ। ଯଦି ଜଣେ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ ଦିନରେ 1/x କାମ କଲା, 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ ଦିନରେ କେତେ କରିବ ନା, 8/x କାମ ସେ କରିବ ହେଲା। ସେମିତି ଗୋଟେ ଦିନରେ ଯଦି ଗୋଟେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ 1/y କାମ କରୁଛି, ତ 12 ଜଣ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଗୋଟେ ଦିନରେ କେତେ କାମ କରିବେ ନା, 12 / 1 କାମ ସେମାନେ କରିବେ ହେଲା। ତ 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ ଦିନରେ 8/x ଅଂଶ କାମ କଲେ ଏବଂ 12 ଜଣ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଗୋଟେ ଦିନରେ 12/y ଅଂଶ କାମ କଲେ ହେଲା। ତେବେ ସେ କିନ୍ତୁ ଆମ ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ କହିଛି, 8 ଜଣ ପୁରୁଷ 12 ଜଣ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଗୋଟେ କାମକୁ 10 ଦିନରେ ଶେଷ କରନ୍ତି। ଯଦି ଉଭୟ ମିଶିକି 10 ଦିନରେ ଶେଷ କରୁଛନ୍ତି, ତେବେ 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ବା 8 ଜଣ ମେଲ୍ ଆଉ 12 ଜଣ ଫିମେଲ୍ ବା 12 ଜଣ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ତେବେ ମୋଟ ମିଶିକି ଗୋଟେ ଦିନରେ କେତେ କାମ, ଟୋଟାଲ ମିଶିକି ଗୋଟେ କାମକୁ 10 ଦିନରେ ସାରନ୍ତି। ତେବେ 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ଆଉ 12 ଜଣ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଟୋଟାଲ ସମସ୍ତେ ମିଶି ଗୋଟେ ଦିନରେ ତେବେ କେତେ କରିପାରିବେ ନା, 1/10 କାମ କରିପାରିବେ ହେଲା। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା, ତେବେ ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ ଆମେ କ'ଣ ପାଇଲୁ, ତେବେ 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ ଦିନରେ 8/x କାମ କଲେ, ତାପରେ 12 ଜଣ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଗୋଟେ ଦିନରେ 12/y କାମ କଲେ, ଆଉ ସେମାନଙ୍କର ଆମ ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ ଦେଇଥିଲା ଟୋଟାଲ ସେମାନେ 10 ଦିନରେ ଶେଷ କରିପାରନ୍ତି। ତେବେ ଟୋଟାଲ କ'ଣ ନା, ଗୋଟେ ଦିନରେ ସେମାନେ କେତେ କାମ କରିପାରିବେ, ଉଭୟ ସବୁ ମିଶି ତା 1/10 କାମ କରିପାରିବେ। ତ ଆମେ ଦେଖିଲୁ 8 ଜଣ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ ଦିନରେ 8/x କାମ କଲେ, ଆଉ 12 ଜଣ ମହିଳା ଗୋଟେ ଦିନରେ 12/y ଅଂଶ କାମ କଲେ, ଆଉ ଉଭୟ ମିଶି ଆମ ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ କେତେ କାମ କଲେ ଆମକୁ ଦେଇଛି ନା, 1/10 କାମ କଲେ। ତେବେ ଆମେ ଏଇଠି କ'ଣ ପାଇଲୁ ନା, ଏଇଟା ହେଉଛି ଅନୁଶୀଳନୀ 1 ପାଇଲୁ ହେଲା। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା କ'ଣ ନା, ଅନୁଶୀଳନୀ 1ରେ ଆମେ କ'ଣ ପାଇଗଲୁ ନା, 8/x + 8/x + 12/y = 1/10 ଏଇଟା ଆମେ ଅନୁଶୀଳନୀ 1 ପାଇଗଲୁ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା କ'ଣ ନା, ସେ ପୁଣି କହିଲା ପୁନଶ୍ଚ, ସେ କହିଲା ଉକ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟକୁ 6 ଜଣ ପୁରୁଷ 8 ଜଣ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ 14 ଦିନରେ କାମ କରନ୍ତି। ତ ସେହିଭଳି ଦେଖିବା, 6 ଜଣ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ ଦିନରେ 6 ଜଣ ପୁରୁଷ ଗୋଟେ ଦିନରେ କେତେ କାମ କରିବ ନା, 6/
एक्स कम कारण गोटे जन पुरुष गोटे दिन में 1/x कम करे तो 6 6 जन पुरुष गोटे दिन में केते कम करिवो ना 6/x कम करि परिवो सेंती आउ कोन कहिला ना 8 जन स्त्री लोक तो 8 जन स्त्री लोक गोटे दिन रे केते कम करिवो ना गोटे दिन रे जने स्त्री लोक 1/y कम करे तो 8 जन स्त्री लोक गोटे दिन रे करिवो 8/x कम कर सॉरी 8/y कम करि परिवो तबे देखिबा हम प्रश्न अनुसार कोन दैछि ना उक्त कार्य को उभय मिसी 14 दिन रे शेष करन यदि टोटल 14 दिन रे शेष कर दियंती तो उभय मिसी गोटे दिन रे केते करि परिबे ना उभय मिसी गोटे दिन रे तो 8 जन से 6 जन पुरुष आ 8 जन स्त्री लोक गोटे दिन रे करि परिबे केते ना 14 1 विभक्त को 14 अंश से माने करना काम तुलि परिबे हैला तो देखिबा कोन कहिला ना 6 जन पुरुष 8 जन स्त्री लोक गोटे काम को 14 दिन शेष करंती तबे उभय गोटे दिन रे 1 विभक्त को 14 अंश से माने करना काम सारी परिबे तबे प्रश्न अनुसार देखिबा हमें 6 जन स्त्री लोक 6 जन पुरुष गोटे दिन 6 विभक्त x काम कले आ 8 जन पुरुष स्त्री लोक गोटे दिन 8 विभक्त y काम कले तबे उभयंकर काम मिसिले गोटे दिन रे काम अंश केतो होछ ना 1 विभक्त को 14 तबे 6/x + 8/y इक्वल टू केते ला ना 1 विभक्त को 14 तबे एठी हमें कोन पाइल ना इक्वेशन 2 पाइल तो इक्वेशन 2 रे हमें कोन पाइलु 6/x + 8/y इक्वल टू इक्वेशन 14 सो इक्वल टू 1 विभक्त को 14 पाइल तो एटा होची कोन ना इक्वेशन 2 तो वर्तमान हमें कोन ना एहर समाधान करिबा हला तो एठी 1 इक्वेशन पाइलु इक्वेशन 2 पाइलु त वर्तमान हमें पूर्व जेंती अणसरल रैखिक समीकरण रे हमें समाधान करथिलु वर्तमान हमें एहर सेइ भळे समाधान करिबा तो देखिबा जेंती एहर समाधान होची हला तो एठी कोन देला ना 8/x अछि आ 12/y अछि त माने ठरे एटा अणसरल रैखिक अछि त वर्तमान हम कोन करिबा ना 1/x को 1/x माने कर केते हला माने कर m नै जिबा आउ 1/y को माने कर कोन नै जिबा ना f नै जिबा हला तो वर्तमान देखिबा यदि तो 1/x रो मूल्य को m आ 1/y रो मूल्य को हम यदि f नउ छु तबे ताकू समीकरण 1 रे हमें पकेले कोन पाइबा ना 8m + 12f कारण समीकरण 1 रे कोन थला ना 8/x ला में 1/x को केते नै छु ना m नै छु तो 8/x से केते आसीबो ना 8m तापर कोन हला ना 12/y माने कोन हला ना 1/y अछि तो 12/y जगह हम कोन होबो ना 12f आस जीवो इक्वल टू केते ना 1/10 हला इक्वल टू केते आसला ना 1/10 हला तो वर्तमान देखिबा सेमती सेई भली एरम एई मूल्य को हम यदि कोन कर एडी हम कोन पाइलो ना इक्वेशन 3 पाइ गलो तो वर्तमान एही मूल्य को हम कोन करिवा ना समीकरण 2 रे पकेबा तो एई मूल्य को हम समीकरण 2 रे पकोस त सेमती कोन पाउछु ना 6m + 8y इक्वल टू 1/14 एटा होची इक्वेशन 4 तो वर्तमान हम एठी m आउ f रो मूल्य हम एठी कोन बाहर करिवा तो वर्तमान m आउ f रो मूल्य निर्णय करिवा तो f रो मूल्य एटी देखियो केते भरची तो हमें एठी जे कोनोसी पद्धति नै परिवा जेंती प्रतिकल्पन हो अपसारण हो वज्रगुणन हो जे कोनोसी पद्धति हमें एठी कोन एठी अप्लाई करि परिवा हला तो वर्तमान देखियो एठी कोन 8 m अछि आ एठी कोन अछि ना 6 m अछि हला तो हमहु एठी ना एठी कोन ना हमें यदि एठी अपसारण पद्धति हमें अप्लाई करिबा तो एठी कोन ना हमें को m रो सहग हो को समान करय पडिबो न हले f रो सहग को समान कर जहा को एठी हम गोटे को कोन अपसारित करबा को पडिबो तो हम एठी m को एठी अपसारित करले हम एठी f रो मूल्य पाइयो यदि f को अपसारित करिय m रो मूल्य पाइबा तो देखिबा हम एठी m को अपसारित करबा त ताको करय पुर हम को एठी m रो मूल्य को समान करय पडिबो तो m देखिबा एठी अछि 8 एठी अछि 6 आगो प्रथमे यार लसा बाहर करबा 8 6 रो लसा देखियो केतो होची 2 रे 8 को कैंसिल करलेला 4 ये 6 कैंसिल हो गया 3 तो 2 गुणा 4 ते 8 8 3 24 तो एठी भी 24m करिवा को एठी भी 24m करियो होबो तो एठी 24m करियो को लेट केते गुणिया पडियो ना 3 गुणिया पडिवो तो 3 गुणन इक्वेशन 3 एठी केते होउची ना 24m + 3 गुणन 12f एठी केते हला ना 36f इक्वल टू 3 गुणन 1/10 केते होउची 3/10
तो वर्तमान देखिबा कौन ना एटी कौन करिवर अछि हमकु ना से 24 एम करिवर अछि 24 एम करले हमके एटी कौन करिया पड़िबो ना 4 मल्टीप्लाई करिया पड़िबो तो 4 इनटू इक्वेशन 4 केते होउछि ना 4 गुणन 6 केते होला ना 24 एम प्लस 4 गुणन 8 4 अष्टा 32 एफ इक्वल टू 4 गुणन 1/14 तो 4/14 तो वर्तमान देखिबा एटी 4 एटी 2 कैंसिल है 2 रे एटी 2 एटी ला केते 7 इक्वल टू 2/7 एटी हम पाई गलो हला तो वर्तमान देखिबा आको हम अपसारत करियो अपसारत करले एटा हला माइनस हे जीवो एटी भी सेंती माइनस हे जीवो एटी भी सेंती माइनस हे गला तो वर्तमान 24 एम कैंसिल हे गला 36 एफ रु एटी 32 एफ माइनस ला केते रहला ना 4 एफ रहला 4 एफ इक्वल टू एते होउची ना 3/10 माइनस 2/7 तो वर्तमान एट देखिबा 4 एफ इक्वल टू एटा माइनस करियो माइनस को लेट केते होउची ना 70 ना माइनस को लेट केते ला ना 70 तो वर्तमान 70 को 10 हरी की ताको तापर लबर गुण ले केते होउची ना 70 को 10 7 73 21 माइनस एट देखिबा केते ना 70 को 7 7 रे हरले केते ला 10 10 दुरी गुण ले केते होउची ना 20 ए वर्तमान 4 एफ इक्वल टू 21 माइनस 20 21 माइनस 20 तो केते ला 1 डिवाइडेड बाय 70 तो वर्तमान एफ रो वैल्यू तो वर्तमान कौन होबो ना एफ रो वैल्यू केते आछि ना एफ इक्वल टू 1/70 इनटू 480 कौन हेतला ना गुणा हेतला एपड़ आसीबो कौन ना 480 आसीबो डिवाइड हे जीवो हला तो वर्तमान एटी केते हला ना एफ इक्वल टू 1/280 एफ रो मूल्य एट केते पाइली ना 280 पाइली हला तबे देखिबा एठी मु कोन करबी ना एक्स रो मूल्य बाहर करबी तो एफ रो सॉरी वाई रो मूल्य पाइजी तो एफ जगह रे मु कोन लेबी ना एफ जगह रे मु नै थी कोन ना 1/y इक्वल टू 1/280 तबे वाई रो मूल्य केते हो ना वाई इक्वल टू 280 तो जदी एफ रो मूल्य बाहर छके ना 1/280 तो एठी एफ जगह रे मु 1/y पकेली तो वर्तमान एठी कोन वाई रो मूल्य पाइली 280 हला तेबे से हम कौन देची ना हमको शेष रे कहितला तेबे जणे स्त्री लोक एही कार्य को केते दिन रे शेष करिवो तो जणे स्त्री लोक जणे आमे नेथिलु जणे स्त्री लोक गोटे कार्य को वाई दिन रे शेष करि परिवो तो वर्तमान आमे एटु वाई रो मूल्य पाई गलु आ एठी हमको एक्स रो मूल्य बाहर करिया को किछ आवश्यक नाही कारण से हम खाली एठी कोन स्त्री लोक टी केते दिन कार्य करि परिवो तो से हम पछतला आमे स्त्री कोन ना तार मूल्य आमे पाई जाइछु तो एठी केते बाला ना वाई रो मूल्य आसला 280 तो वर्तमान आमे केते पाइलु ना जणे स्त्री लोक सेही कार्य को केते दिन रे ना 280 दिन रे शेष करि परिवो हला तो वर्तमान देखिबा आमे एठु जानलु कोन आमे दैनंदिन जीवन रे घटुथिबा जो पाटी गणित बा धारा गणित तो किभड़ी आमे कोन करछु ना ए आमे सरल सहक समीकरण संगरे आमे कोन ना समाधान करि परछु वर्तमान देखियो उदाहरण 15 टी देखिबा कोन अछि वर्तमान उदाहरण 15 देखियो उदाहरण 15 से कोन कहिछ ना दुईटी संख्या रो योगफल होछि केते 15 एवं से मानकर व्युत्क्रम रो योगफल होछि केते ना 3 विभक्त 10 त मने एट देखिबा दुईटी संख्या मने कर कोन गोटे x आ गोटे होछि ना कोन y हला तो से दुईटी संख्या रो योगफल केते ना से दुईटी संख्या प्रश्न अनुसार दुईटी संख्या योगफल होछि x + y = 15 तो एबे आमे एडी करना इक्वेशन 1 पाई गलु तापर पुनश्च से हम कोन कहिना से मानक व्युत्क्रम रो समष्टि ता माने 1/x + 1/y = कोन ना 3/10 होबो हम से द्वितीय समीकरण अनुसार आमे देखिलु एडी कोन प्रश्न अनुसार पाइलु 1/x + n 1/y = 3/10 एटा होछ कोन इक्वेशन 2 तो एबे वर्तमान आमे इक्वेशन 2 टा को प्रथम समाधान करिवा तो एटी देखिवा कोन ना xy एठी कोन लॉस आउ नेले x आउ y रे लॉस आउ केते होची ना xy तो वर्तमान एठी कोन हला ना xy को आमे x सहित हरले केते होची ना y को गुणिया लबसान गुणिया तो एटी केते पाइल ना y प्लस xy को एठी y सहित हरले केते होची ना एठी हबो केते ना x हबो x को गुणिया आमे एठी कोन करिया ना लबसान गुणिया तो एटी केतेला ना सेई x इक्वल टू 3/10 तो आमे पूर्व एठी y प्लस x जा x प्लस y भी सेया तो आमे पूर्व देखलु x प्लस y रो मूल्य केते ना 15 पूर्व समीकरण अनुसार तेबे मु एठी x प्लस y जगह रे 15 पकेइ परि तो 15 विभक्त xy इक्वल टू केते होची ना 3 विभक्त को 10 वर्तमान वज्रगुणन करबी तो वज्रगुणन कले कोन होची ना xy 3 सहित गुणा हबो 15 10 सहित गुणा हला तो xy * 3 = 15 विभक्त 15 गुणन
दस तो वर्तमान एक्स वाई रैल्यू देखिए केत हो ना शहे पचास तीन ये गुणा होता है इपटे कौन है ना डिवाइड हो तो शहे पचास को मुझे तीन द्वारा काटिली केत हो ना पचास तो बर्तमान मुझे एक्स वाई रूल्य के ना पचास पाईली तो ये मुझे कौन एक्स वाई रूल्य बर्तमान समीकरण दुई रू पाई है ना। तो बर्तमान देखा आम गोटे सूत्र प्रयोग करा मनकर गोटे कौन ना एक्स माइनस वाई रूल्य ना एक्स माइनस वाई रोल स्क्वायर सूत्र आम ना तो एक्स माइनस वाई रोल स्क्वायर सूत्र कौन ना एक्स प्लस वाई रोल स्क्वायर माइनस फोर एक्स वाई तो ये सूत्रटा केमती हम मुझे कह बर्तमान ये सूत्रटा मन रख एक्स माइनस वाई रोल स्क्वायर ना इक्वल टू एक्स प्लस वाई रोल स्क्वायर माइनस फोर एक्स वाई है यहाँ आम ये कौन पर नौ आमको ये गोटे सरल समीकरण अच्छी आउ गोटे कौन आम ये आउ गोटे कौन अण सरलैकिक समीकरण अच्छी तो ये आम दीटा को आम कौन करा पड़ो ना आम सरलैकिक समीकरण करा पड़ो ना दीटा को आम कौन करा पड़े ना अण सरलैकिक पड़ो तो आम यही समीकरण आमको आउ गोटे कौन ना आउ गोटे सरल समीकरण आम बर्तमान बाहर करार अच्छी ना तो ये देखिए एक्स माइनस वाई रोल स्क्वायर इक्वाल टू एक्स प्लस वाई रोल स्क्वायर माइनस फोर एक्स वाई है तो देखा एटी एक्स माइनस वाई इक्वाल टू के एक्स माइनस होल स्क्वायर इक्वाल टू के एक्स प्लस वाई जगार मुझे नहीं पारि के पंदर रोल स्क्वायर माइनस फोर एक्स वाई तो फोर इंटु एक्स वाई रैल्यू के ना पचास बर्तमान एक्स माइनस वाई एक्स माइनस वाई रोल हो स्क्वायर अच्छे एपटे आस कौन ना रूट हो तो पंदर रक्वयर के दुईश पचिश माइनस दुईश बर्तमान दुईश पचिश रु दुईश गले के ना पचिश रोल रूट इक्वाल टू के प्लस माइनस पचिश है तेज सरी प्लस माइनस पाँच है तो बर्तमान एक्स माइनस वाई रैल्यू के ना प्लस माइनस पाँच तेज देखा कौन हो इक्वेशन थ्री पाईली है ना। तो बर्तमान ये के एक्स माइनस वाई रैल्यू इक्वेशन थ्री पाईली आउ एक्स प्लस वाई रैल्यू मुझे पाइली ना पंद्रह पाईली है ना। तो देखा ये एक्स माइनस वाई रैल्यू ये आसला ना प्लस माइनस फाइव आसला है ना। तो देखा बर्तमान ये एक्स आउ वाई रूल्य देखा निर्णय करवा तो ये हम प्रथम समीकरण कौन देखा ना एक्स प्लस वाई इक्वल फिफ्टीन आउ एक्स माइनस वाई इक्वल के ना प्लस माइनस फाइव तो जदि आम प्रथम समीकरण अनुसार आम कौन करवा पूर्व समीकरण अनुसार आम तृतीय समीकरण सहित तुलना कर भैल्यू बाहर करवा तो देखा प्रथम समीकरण एक्स प्लस वाई इक्वाल टू पंदर आउ ये कौन ना एक्स माइनस वाई इक्वाल टू प्लस फाइव तो लिखा एटी जदि आम कौन ना तृतीय समीकरण में लिखा पड़े ब्राकेट लिखा जेहेतु तृतीय समीकरण में आम एक्स माइनस वाई रूल्य एक्स माइनस वाई रूल्य प्लस फाइव ने के तो देखा ये आम कौन करवा ए दुटा को कौन ना जेको प्रणाली आमको वाई को एलिमिनेट करा पड़ू ना एक्स को एलिमिनेट करा पड़ू आम जेको प्रणाली आम गोटे को आम कौन कले ना अपसारित कले आम आउ गोटर मूल्य आम से निर्णय कर तो देखा ये आमको जोग कले ही आम ये वाई को कौन करना एलिमिनेट करदे तो आमको ये वियोग करने को पड़ा ना तो ये वाई आउ वाई कैनसल होगा ये है के टू एक्स इक्वाल टू फिफ्टीन प्लस फाइव केगला कोड़े तेज एक्स मूल्य के बाहर कोड़े बै टू इक्वाल टू टेन तो एक्स मूल्य बाहर ना टेन बाहर तो बर्तमान मुझ दस रूल्य को मुझे इक्वेशन वन पकईबी एक्स मूल्य को एक्स मूल्य को इक्वेशन वन पकड़े के एक्स जगार मुझे ना दस प्लस वाई जगार किसी मूल्य तो जानू इक्वाल टू फिफ्टीन तो बर्तमान वाई इक्वाल टू फिफ्टीन माइनस दस इक्वाल के फाइव तो बर्तमान आम जदि आम एक्स रूल्य के नौ ना एक्स रूल्य सरी एक्स माइनस वाई रूल्य को आम प्लस माइनस फाइव देखा आम जदि से प्लस फाइव निलु तो ये एक्स रूल्य बाहर दस आउ वाई रूल्य के ना पाँच आसला तापर देखा जदि पुनश्च एक्स माइनस वाई को माइनस पाँच ने कौन हम
ताकु माइनस पाँच नहीं कि आम पुणी पूर्व समीकरण सहित आम अपसारित पद्धति में एक्स आउ वाई मूल्य बाहर बाहर करवा तो एक्स माइनस वाई को आम जब कौन नौ माइनस पाँच नौ तेज से कौन हम देखा ना प्रथम समीकरण कौन था ना एक्स प्लस वाई इक्वाल टू फिफ्टीन तापर द्वितीय समीकरण तृतीय समीकरण एक्स माइनस वाई इक्वाल टू माइनस फाइव तो बर्तमान देखा आपको दुईट को जोग करवा तो जोग कले कौन हो टू एक्स प्लस वाई माइनस वाई कैनसल तो बर्तमान ये के दस तो बर्तमान ये एक्स मूल्य के बाहर ना दस बाय टू इक्वाल टू पाँच तो एक्स मूल्य के पाँच बाहर तापर से कौन देखा ना वाई रूल्य से बाहर करें जब एक्स मूल्य को आम समीकरण एक पकाचु तो समीकरण एक कौन थी ना एक्स प्लस वाई इक्वाल टू फिफ्टीन तो एक्स जगह मुझे पाँच लिखिली प्लस वाई इक्वाल टू फिफ्टीन तो बर्तमान वाई रूल्य के बाहर पंद्रह अच्छी पंद्रह एपटे आस पाँच माइनस के दस तो बर्तमान वाई रूल्य के बाहर ना दस है तो आम पूर्व करते एक्स मूल्य दस बाहर था वाई रूल्य पाँच और बर्तमान ये कले कौन बाहर ना एक्स मूल्य पाँच वाई रूल्य दस तो आम जो पद पद्धति कले आमको दुईटार दुईटा अज्ञात राशि मूल्य बाहर गोटे हूँ पाँच गोटे हूँ दस सी आमको कही दुईट संख्या निर्णय कर से दुईट संख्या कौन हम जार कि जोगफल हूँ पंदर आयुक्रम जोगफल हूँ तीन विभक्त दस तो ये आम दुईट संख्या बाहर जेको पद्धति आम बाहर कले सेठी कौन बाहर गोटे बाहर पाँच आ गए बाहर दस तो अतएव आम संख्या दो पाइल संख्या दे हूँ पाँच आ दस जार जोगफल है कौन पंदर तो यही थी कौन किसी पार्टी गणितर समाधान बर्तमान मैंने यही सब उदाहरण अनुसार कौन कर ना वन सी को करने को चेस्ट कर यार समाधान आम नेक्स्ट क्लास करें।